चाची के नहीं तो नहीं तो ये छुका देखियो ना खानी बाबू झगड़ा कर छीने दुनू बेटा जो छोड़ देते से सबको खेते कहीं पीछे घुस। सो मैं अभी थोड़ी देर पहले घर आई हूँ और मैंने डॉक्टर के पास गई थी। तो मतलब हुआ ये था कि मैं जब ऑपरेशन हुआ ना तभी बोले थे 2 मंथ के अंदर मतलब अल्ट्रासाउंड करवा के एक बार मतलब विजिट कर लीजिए डॉक्टर को। बट उस टाइम पे मुझे कुछ हो नहीं रहा था, मेरा पूरा नॉर्मल था। तो मैं नहीं गई डॉक्टर के पास। मैं बोली सब कुछ ठीक है तो मैं क्यों जाऊँ, वैसे भी बहुत ज़्यादा मेडिसिन खाई हूँ, मन नहीं करता मेडिसिन खाने का। तो मैं नहीं गई और फिर अभी मैं कहीं और रहने लगी। तो अभी थोड़ा बहुत पेन होने लगा था मुझे। मैं अपने हस्बैंड को बताई तो बोले ठीक है एक बार डॉक्टर से दिखवा लो क्या बोलते हैं। तो डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर बोले बाहर का खाना बंद करो, सब कुछ ठीक है। तो मतलब गैस की वजह से मुझे प्रॉब्लम हो रही है। और कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।